Hello everyone. So today I'm sitting with Dipanshu Sarkar, who has just qualified Haryana Judicial Services Examination. ये बहुत ही गर्व का समय है जब उन्होंने इस हरियाणा जुडिशियल सर्विस एग्जाम को क्लियर किया है और इसमें फिफ्थ रैंक हासिल की है. सो ही इज़ द टॉपर ऑफ हरियाणा जुडिशरी एंड वी मस्ट कॉन्ग्रेचुलेट हिम फॉर दिस सक्सेस. सो कॉन्ग्रेचुलेशंस दीपांशु. And I'm very happy that you have secured fifth rank in Haryana Judiciary. And it is a very delightful moment for your family as well and for your friends, for you as well, that after this preparation journey, now you have successfully become a judge. So how are you feeling now? Can you explain exactly how are you feeling? What is the exact mixture of feelings? Actually, feelings can't be expressed in words. But yeah, I can see finally my dreams and my struggle turning into reality. That's all I can say right now. तो दीपांशु, अगर मैं ये पूछना चाहूँ आपसे कि आपने जज बनने का सपना या जो जज बनने का जो आपका सफर है वो शुरू कब से हुआ था? एक टाइम होता है जब व्यक्ति ये सोचता है कि अब उसे जज बन जाना चाहिए या मैं बन जाऊँ या मैं बन सकता हूँ, तो वो ऐसा कौन सा मोमेंट था आपके लाइफ में जब आपने ये सोचा कि मुझे जज बनना है या मुझे मजिस्ट्रेट बनना है? राइट. सो 2020 में मैंने IIT खड़गपुर से मैंने लॉ किया है और वो एक स्पेशलाइज्ड कोर्स कराता है ओनली फॉर साइंस ग्रेजुएट्स. तो वहाँ से मैंने जब ग्रेजुएट किया 2020 में, सभी को पता है कोविड ने, पैंडेमिक ने पूरी तरह से डिस्ट्रक्शन फैला रखा था. और उस टाइम पे क्या हुआ, आई यूज टू गो टू कोर्ट्स, दे वर फंक्शनिंग इन अ वेरी लो अमाउंट, मींस मतलब बहुत ही हाइब्रिड मैनर में चल रहा था सब कुछ. तो जितना टाइम मेरे को कोर्ट जाने को मिला, मी एंड माई फ्रेंड वी बोथ यूज टू गो, एंड देयर आई सॉ अ जज बेसिकली डिस्पेंसिंग हिज डिस्चार्जिंग हिज जुडिशियल फंक्शंस. I was very impressed by that fact and I saw basically an authority which a judge holds. वो देखने के बाद मैंने कहा कि यार ये try कैसे करना है. My friend knew the procedure, I even did not know my procedure how to become a judge. She told me that you have to give this exam and then you can go through. Then I thought that I should pursue judicial services as my career. अच्छा, तो यानी कि आपने इसके बारे में 2020 में एक तकरीबन सोचा कि दैट आई शुड बी अ जज और आई शुड बिकम अ जज. यस. तो जज बनने की जो इंस्पिरेशन है वो आप किसको मानते हैं कि हाँ मैं इसको अपनी इंस्पिरेशन मानता हूँ, या फिर कई बार ऐसा होता है कि लाइफ में ऐसा कोई इवेंट होता है बेसिकली या कुछ ऐसा कोई टर्निंग पॉइंट आता है जहाँ भी कहते हो कि नहीं मुझे ये बनना है, ये मुझे करना है लाइफ में, तो वो कौन सा मोमेंट था आपकी लाइफ में? राइट. सो बेसिकली देयर आर टू पर्संस एट टू पॉइंट्स ऑफ लाइफ ऑफ टाइम जिन्होंने मेरे को ये प्रेरित किया ये करने के लिए. फर्स्ट ऑफ ऑल आई फॉलो मिस्टर भरत चुग ऑन लिंक्डइन. So basically he was a topper in Delhi Judicial Services and he used to practice as well and he had a passion for litigation at that time. So मैंने उनको ही follow किया. मेरी journey वैसी ही थी, मैंने पहले litigation किया, साथ साथ exam दिया, फिर उसके बाद दोबारा litigation किया और फिर clear किया. Same journey follow हुई. बट हाँ ये है कि interview से पहले mains के बाद there is also a sitting judge, sitting metropolitan magistrate in Delhi, Mr. Animesh Kumar. उनसे मैंने direct, उनको मैंने court में ये functions discharge करते हुए देखा था and the authority by which he does the job, I was impressed and I wanted to meet him. I asked the court reader, kindly grant me some time, I just want some seconds of his precious time. I want some guidance. So he was good enough to give me that time and I asked and then I was sure that I will 100% go for this exam. I want to crack this. So this was these were the two persons. Okay. So Dipanshu, life mein when you start preparing for something or when the journey is going on, so sometimes it is said that it is not always a bed of roses. Correct. So life is not a bed of roses, whether we can say that it's a, you know, bed of hurdles or the jahan par aapko takleefein bhi jhelni padti hain, mushkilon ka bhi samna karna padta hai. To aapko aisa, aapki life mein aapko aise kaun si situations lagti hain ya aisi kaun si paristhitiyan lagti hain jinhe dekh ke aap ye keh sakte hain ki ha in paristhiti se main ubhra to fir main jeet gaya, तो या फिर मैं इस सिचुएशन से बाहर निकल गया तो मैं अपने आप को मानता हूँ कि मैं जीत गया. तो ऐसी कौन सी चीजें थी आपकी लाइफ में ऐसी जिन स्ट्रगल्स ने या जिन हर्डल्स ने आपको स्ट्रांग बनाया?
क्योंकि आप एकदम से स्ट्रांग नहीं बन गए, आपको चीजों ने स्ट्रांग बनाया. तो वो ऐसी कौन सी परिस्थितियां थी, ऐसी कौन सी सिचुएशंस थी जिन्होंने आपको ये रियलाइज कराया दैट व्हाट आई एम इज नॉट व्हाट आई एम एक्चुअली, ये तो मैं अभी बन रहा हूँ. मतलब ये मेरी एक जिसे कहते हैं कि ये मेरा प्रोसेस है मेरा बनने का. तो वो ऐसी कौन सी सिचुएशंस थी आपकी लाइफ में? सो मैम, आप ही की बात से क्यों लेते हैं, जैसे आपने कहा इट इज नॉट अ बेड ऑफ रोजेज, रोजेज में खुद ही थॉर्न्स लगे होते हैं. तो मेरी जर्नी भी वैसी ही थी, मैं वहां रोज तक पहुंचने के लिए बहुत सारे थॉर्न्स थे मेरे लाइफ में. सो सबसे पहला तो ये था कि मैं अपनी जर्नी के टाइम पे एक भी दिन घर पे ऐसा नहीं था कि आई वॉज कॉन्टिन्यूसली सिटिंग एट होम एंड स्टडिंग. मतलब कि ऐसा था कि सम टाइम आई हैड टू गो टू कोर्ट, फिर मैं कुछ फेज ऐसा था कुछ मंथ्स मैं घर पे बैठा था, तब मैंने प्रिपेयर किया, फिर मैं दोबारा प्रैक्टिस में गया और उसके बाद ऐसे हुआ है. तो जिन टाइम पे मैं प्रैक्टिस करता था आई यूज टू गेट अप एट 4 o'clock स्टडी, फिर आई यूज टू देन ट्रैवल इन मेट्रो, आई हैड टू गो टू डिफरेंट कोर्ट्स एंड ऑल. ऐसा भी हुआ है सुबह 10 बजे मैटर अटेंड करना है, मैं 8 बजे मेट्रो में बैठ जाता था, उतने टाइम में मैं बेयर एक्ट को पढ़ लेता और फिर उसके बाद बेयर एक्ट को पढ़ के मैं उसका कुछ ना कुछ अपने फोन में ही नोट्स बना लेता था, उसको फिर मैं घर जाके अपनी कॉपी में लिखता. ये हुआ. फिर उसके बाद जो है मैंने क्या बोलते हैं, मेरे को बीच बीच में लंच टाइम वगैरह जैसे कोर्ट्स का हो जाता है शॉर्ट ब्रेक्स, राइट, जैसे कोर्ट ने एडजर्नमेंट ग्रांट कर दिया या कभी कभी पास ओवर मिल जाता है, तो मैंने उस टाइम पे भी पढ़ाई की है. मतलब कि जैसे फोन में ही आपने हिंदू मैरिज एक्ट खोल लिया और उसको खोल के आप सेक्शंस पढ़ते गए, क्योंकि पास ओवर जैसे ग्रांट होता है, बट सपोज एक कोर्ट में, मैं प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, 50 मैटर्स लगे हैं एक दिन में अगर, तो मेरा अगर 50th नंबर पे है तो मेरे को 50 उसमें एटलीस्ट 1.5 से 2 घंटे लगेंगे. तो आई नो माई केस, उतने टाइम में मैं वो हिंदू मैरिज एक्ट पढ़ लिया मैंने, मेरे को वो फायदा मिला, पास ओवर में फायदा मिल जाता था, ऐसे करके फिर वापिस आते हुए मैं पढ़ लेता. तो ऐसे कर करके मैंने पढ़ाई की है उस टाइम पे. फिर मैं रात को आके फिर पढ़ता और कभी कभी साथ में कोर्ट में जैसे ड्राफ्टिंग वर्क वगैरह भी रहता है मेरे सीनियर के अंडर जो भी, तो वो भी मैंने किया है. फिर उससे भी मेरे को, उससे मेरे को बेनिफिट क्या मिला, आई लर्न हाउ टू राइट एन आंसर. क्योंकि आप जैसे आप अपना केस प्रेजेंट कर रहे हो जज के सामने, वैसे ही आप अपना आंसर प्रेजेंट करोगे एग्जामिनर के सामने. तो मैंने वैसे करके भी पढ़ाई की है. तो यानी कि आप ये कह सकते हैं कि ये संघर्ष कोई छोटा मोटा संघर्ष नहीं रहा, काफी बहुत बड़ा संघर्ष, बड़ा संघर्ष था, क्योंकि जर्नी भी बहुत बड़ी थी. बड़ी थी क्योंकि ये आसान नहीं होता है कि आप सुबह जब आप काम कर रहे हो, आप जॉब कर रहे हो, तो उस जॉब के साथ साथ इस पढ़ाई को मैनेज करना अपने आप एक बहुत टफ टास्क है, क्योंकि आपको समय नहीं मिलता है. एंड व्हेन यू कम बैक फ्रॉम द जॉब तो आप थके हुए होते हो, यू फील लिटिल लो, और आप नहीं पढ़ पाते, आप उस एनर्जी के साथ नहीं पढ़ पाते. तो समवेयर इट बिकम्स वेरी डिफिकल्ट. तो इस डिफिकल्टी में जो आपने टाइम मैनेज किया है, बिकॉज समटाइम्स द स्टूडेंट फेस द सेम डिफिकल्टी, स्टूडेंट्स को भी ये डिफिकल्टी आती है कि टाइम कैसे मैनेज करें. मतलब हम अब होता ये है कि वो जॉब भी नहीं कर रहे हैं लेकिन फिर भी वो टाइम मैनेज नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि टाइम मैनेजमेंट के लिए दे नीड टू मेक अ प्रॉपर शेड्यूल, कि उनके पास एक शेड्यूल हो, एक टाइम मैनेजमेंट के लिए उनके पास टेबल हो कि हमें इतने से इतने बजे तक ये पढ़ना है, अब ये सब्जेक्ट पहले हो चुका था तो उसको रिवाइज कब करना है. तो थिंग्स, मतलब दे गो ऑन लाइक दैट, लेकिन वो उस चीज को भी नहीं मैनेज कर पाते. कई बार स्टूडेंट्स आते हैं एंड दे टेल देयर प्रॉब्लम्स कि हमें टाइम मैनेजमेंट की बहुत प्रॉब्लम है, हम टाइम मैनेज नहीं कर पाते हैं. तो टाइम मैनेजमेंट के ऊपर आप क्या स्टूडेंट्स को बताना चाहेंगे कि टाइम कैसे मैनेज किया जाए? मैम, टाइम मैनेजमेंट जो है ना, वो मतलब ऐसा नहीं है कि आप एकदम, ये कोई बुक नहीं लिख सकता इसके ऊपर कोई, क्योंकि टेक्स्ट बुक अप्रोच नहीं है इसमें. ये आप ओवर टाइम जैसे जैसे, मतलब क्या है कि सिंस आई हैड माई रेजर शार्प फोकस कि मुझे ये करना है, और मेरा अगर मैं चाहता तो आई वुड हैव कम्प्लीटली सेट एट होम एंड प्रिपेयर्ड, बट आई डिड नॉट डू सो, बिकॉज एक जुडिशियल ऑफिसर का थियोरेटिकल से ज़्यादा प्रैक्टिकल एक्सपोजर होना ज़्यादा ज़रूरी है. तो मैंने वो चीज़ कहा कि मेरे को देखना है एक जज कैसे फंक्शन कर रहा है, क्योंकि वो चीज़ को मैंने अपना पैशन बना लिया था कि यार मेरे को देखना है वो कैसे कर रहा है, क्योंकि मैं सिर्फ आंसर लिख लिख के मुझे जज नहीं बनना है, मेरे को देखना है वो कैसे काम कर रहा है. तो ये एक रीज़न था. तो इसमें टाइम मैनेजमेंट का जो मेन ये है कि जैसे सुबह सुबह मैं उठता हूँ, उस टाइम पे जनरल जो मेरा जैसे माइंड वर्क करता है वो ये है कि सुबह मेरा माइंड बहुत शार्प चलता है, बिकॉज खाली होता है, शांति होती है, पीसफुल एनवायरनमेंट होता है. तो उस टाइम पे मैं जनरली क्या करता था, जैसे कि
आपकी प्रीलिम्स के पहले जो आपके वो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होते हैं ना, मैं वो बहुत सारे सॉल्व कर लेता था, कम से कम 3-4 पेपर एक साथ सॉल्व कर लिए। अब उसमें जो मिस्टेक्स हुई, जैसे एक प्रोविजन को लेके मिस्टेक हुई, तो मैं जैसे रस्ते में जा रहा हूँ तो वो प्रोविजन को खोल के मैंने 3-4 बार उसको पढ़ लिया कि अच्छा ये बोलता है, ये बोलता है, ये बोलता है। फिर ऐसे करके उसको मैंने अपने फ़ोन में नोट्स बनाए, शाम को जब मैं आया, जब मेरे को ब्रेक मिला, तो उसको मैंने दोबारा रिवाइज़ कर लिया। अब इससे क्या हुआ, मेरे को ये बेनिफिट मिला कि अगली बार वो प्रोविजन आएगा तो उसको याद आ जाएगा, याद आ जाएगा, और उस पर मेरे से कोई गलती नहीं होगी। अब जैसे वो हमारे एम्बिशन की एक बुक भी आती है जो मैंने परचेज की थी, वो 12,000 क्वेश्चंस वाली MCQs, ऑल इंडिया, राइट। वो बुक मैंने परचेज की थी, उस बुक को मैंने सॉल्व किया है पूरा पूरा, मतलब फर्स्ट पेपर से लेके 1996 MPJS से लेके लास्ट पेपर तक जो 2022 में आया है उसको मैंने पूरा सॉल्व किया है। उसमें मेरी जितनी भी गलतियां निकली उनको मैंने मार्क कर लिया कि ये इस जगह पे मैं यहाँ मिस्टेक कर रहा हूँ, और वो जितनी बार रिपीटिशन हो रही थी उसको मैंने वैसे किया। तो ये काम मेरा था, ऐसे करके मैंने अपना टाइम मैनेज किया। जैसे वो क्वेश्चन रिपीट हुआ तो आपको याद आ गया कि इसका आंसर यही था, क्योंकि क्वेश्चंस तो रिपीट होते ही हैं प्रिलिमिनरी में, क्योंकि सिलेबस डिफाइंड ही है, डिफाइंड सिलेबस है, तो डिफाइंड सिलेबस में प्रिलिमिनरी में क्वेश्चंस का रिपीट होने की पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा है, राइट। सो लाइफ वाइज आप इस तरह से टाइम मैनेज करते थे कि ठीक है, जहां जहां बीच बीच में आपको टाइम मिला आप उसको मैनेज करके उसमें पढ़ते थे, राइट। सो बेसिकली हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर अप्रोच काम आती है, कि आप किस अप्रोच से चल रहे हैं। अगर आपकी अप्रोच है पॉजिटिव, कि अगर आप चाहते हैं कि हाँ उन 15 मिनट्स को भी यूटिलाइज करें, हाँ। तो इसी अप्रोच में दो लोग ऐसा सोच सकते हैं कि भाई 15 ही मिनट है मैं कैसे पढ़ लूं, हाँ। और दूसरा इंसान ये सोच सकता है 15 मिनट है इतना, तो मैं इतना पढ़ लूंगा, तो इट इज ऑल अबाउट अप्रोच। एक्जेक्टली, सो इफ यू हैव अ पॉजिटिव अप्रोच आप पढ़ सकते हो, राइट। तो यानी कि इसमें सोचना है आपको सही, टाइम तो सबके पास बराबर है, सोचना आपको अलग तरीके से है कि अब इस टाइम को मैं कैसे यूज करूं। बिल्कुल मैम, बिल्कुल। तो जैसे आप अपनी प्रिपरेशन कर रहे थे दीपांशु, तो इस प्रिपरेशन के दौरान कई बार ऐसा होता है कि स्टूडेंट्स एंड द एस्पिरेंट्स फेस पीयर प्रेशर, उनको एक पीयर प्रेशर आता है, और वो पीयर प्रेशर कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस में बहुत ज़्यादा होता है। मतलब कि इसका सिलेक्शन हो गया, उसका सिलेक्शन हो गया, मेरा क्यों नहीं हुआ, वेयर आई वॉज लैकिंग, मुझमें कहाँ कमी थी, या फिर मैं कहाँ पीछे रह गया था, या फिर मैं 4 मार्क्स से रह गया, 3 मार्क्स से रह गया, समटाइम्स इवन विद 1 मार्क लोग रह जाते हैं। तो ऐसा ये जो प्रेशर आता है, चाहे इनडायरेक्टली आ रहा है या डायरेक्टली प्रेशर जो आ रहा है, तो इस प्रेशर को आप कैसे हैंडल करते थे? क्योंकि किसी एस्पिरेंट पर ना आ रहा हो ये हम नहीं कह सकते, तो जो ये प्रेशर आता था इसे आप कैसे हैंडल करते थे? मैम, पीयर प्रेशर की तो मेरे पास एक पूरी कहानी है, बिकॉज मेरे ही बैच में IIT खड़गपुर के 2017 से 2020 बैच के हम 3 लोग थे जो जुडिशियल सर्विसेज की एक प्रिपरेशन कर रहे थे, और तीनों हम तीनों बहुत अच्छे दोस्त हैं वैसे, और बाकी और जो प्रिपरेशन के टाइम पे जो दोस्त मिल जाते हैं। अब क्या है कि कोविड टाइम में इतने सारे जुडिशियल सर्विसेज एंड बाकी एग्जाम्स के फॉर्म्स निकले थे कि हमें ये था कि यार सारे भर देते हैं या तो एक भरते हैं, ऐसा। मेरा ये था कि मैंने हरियाणा जुडिशियल सर्विसेज का फॉर्म भरा था और मैंने पूरे अपने जुडिशियल सर्विस में सिर्फ एक ही फॉर्म भरा है, दिस वन, राइट। और मेरे बाकी फ्रेंड्स ने उन्होंने सारे फॉर्म्स भरे थे, तो और उस टाइम पे मेरे को ये लग रहा था यार अगर मैं ये फॉर्म नहीं भरूंगा तो क्या होगा, क्योंकि जुडिशियल सर्विस एग्जामिनेशन की कोई गारंटी नहीं है, बहुत बड़ा वो है। बट फिर मेरे को दूसरा साइड पे थॉट ये आया, गारंटी तो किसी भी चीज़ की नहीं है, मैं अपनी वो जैसे अर्जुन ने चिड़िया की आँख पे फोकस रखा था, मैंने कहा कि मैं इसको ही करूँगा और सिर्फ अपनी पूरी जान इस पर लगा दूंगा। और एक और चीज़ है मैम, एम्बिशन के बेरेट का जो वेरी फर्स्ट पेज है उसमें स्वामी विवेकानंद का एक थॉट लिखा है कि आप अपनी पूरी एनर्जी एक ही चीज पे लगा दो, सक्सेस आपकी होगी। तो मैंने उसको कहा मैं इसी बात को अपना सेंटर ऑफ फोकस लेके मैं काम करता हूँ, बाकी जो होगा मैं भगवान पे छोड़ देता हूँ। और मैम रियली मैं बता रहा हूँ, ये जनवरी 2021, बिकॉज मेरे को याद है एडवर्टीजमेंट नंबर 1 था हरियाणा का जो मैंने भरा था, और मैंने ओनली पेपर यू फिल्ड, यस मैम, और मैंने और कोई फॉर्म नहीं भरा, मेरे सारे फ्रेंड्स ने भरा। उस टाइम पे मेरे को बहुत स्ट्रेस हो रहा था कि यार मैं ये भी भर दूं वो भी भर दूं, यस अगर इसमें नहीं हुआ तो फिर एटलीस्ट दूसरे में हो जाएगा, एटलीस्ट आई विल बी हैविंग चांस इन डिफरेंट एग्जाम्स। तो वो आपने चांस भी नहीं लिया, तो वो एक अपने आप में बहुत बड़ा रिस्क था, यस मैम, कि मैं और एग्जाम्स के फॉर्म भी नहीं भर रहा हूं और अगर इसमें नहीं होता है तो कुछ नहीं होगा, तो कुछ नहीं होगा। और मैम एक और चीज है, जुडिशियल सर्विसेज का हमारा हरियाणा का जब प्रीलिम्स निकला था
फेब्रवरी में दिल्ली जुडिशियल सर्विसेज का सिलेबस चेंज होने का नोटिफिकेशन आया था, उस टाइम पे ये था कि हमारा मेंस का एग्जाम कभी भी पढ़ सकता है, ड्यू टू कोविड वो डिले हो रहा था। अभी ये था कि मेरे फ्रेंड्स ने दिल्ली का भी फॉर्म भरा था, मैंने दिल्ली का नहीं भरा। मैंने कहा कि नहीं यार, अभी अगर मैं दिल्ली को कैच करूंगा तो मेरा हरियाणा से फोकस हट जाएगा, बिकॉज सिलेबस बदल गया है। पहले हरियाणा दिल्ली का सिलेबस सेम था तो वो तुम दे सकते थे तब। तो मैंने उस टाइम पे दिल्ली का मैंने फॉर्म भी नहीं भरा। मेरे दोस्त ने कहा तू बहुत बड़ा गैम्बल खेल रहा है। मैंने कहा यार ठीक है, मेरा यही डिवोशन है, मैं इसी पे ही अपनी जान लगाऊंगा। और मेरा मतलब फाइनली आई एम फॉर्चुनेट एनफ, आई थैंक गॉड फॉर दैट कि ये हो गया। तो हम ये कह सकते हैं कि कई बार इंस्टेड ऑफ गोइंग बिहाइंड मल्टीपल थिंग्स, राइट, आप अगर एक ही चीज के पीछे पूरे अप्रोच, पूरे पॉजिटिविटी, पूरी शिद्दत के साथ चल रहे हो तो वो आप उसके आपको मिलने का चांस ज्यादा बढ़ जाता है। इंस्टेड कि आप हर जगह भागने की कोशिश कर रहे हो कि मुझे यहाँ हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा, तो आप एक ही चीज पे फोकस कर रहे हो तो उसके होने की जो प्रोबेबिलिटी है वो और बढ़ जाती है। एक सादे सब सदे सब सादे सब जाए, वो वाली थियरी मैंने अपनाई अपने इसमें। बिल्कुल बिल्कुल। तो वो बहुत अच्छा पार्ट था कि मतलब आपने उसको एक चीज को ही फोकस रखते हुए आपने कहा कि नहीं, हरियाणा पर ही पूरा फोकस करते हैं और इसी को देते हैं, देखा जाएगा जो होगा। एग्जैक्टली। सो इट मीन्स रिस्क हैज टू बी टेकन। आपको रिस्क भी लेना होगा और आपको ये भी मान के चलना होगा कि अगर नहीं हुआ तो भी मैं राइट करेक्ट हूँ वहीं। बिल्कुल। क्योंकि वो आप नहीं सोच सकते कि फिर अगर मेरा नहीं हुआ तो इसका मतलब मुझमें कोई कमी है या फिर मैं कहीं पीछे हूँ या मैं कहीं कम हूँ, क्योंकि ऐसा फैक्टर भी आ जाता है ना होने के बाद, तो वो चीज आ जाती है। तो अच्छा, अपने आपने प्रिपरेशन में दीपांशु, जब आपने प्रिपरेशन की, जैसे आप कहते हो कि आप पढ़ते थे, रास्ते में पढ़ते थे, या जब आपको ये कोविड में टाइम मिला तो आपने काफी अच्छी पढ़ाई की, क्योंकि एक समय मिल गया आपको कंसोलिडेट करने का, एक समय मिल गया। तो जब आप ये पढ़ाई करते थे और प्रिपरेशन करते थे तो आपको प्रिपरेशन की जो स्ट्रैटेजी रहती थी, बेसिकली जैसे बुक्स वगैरह सब जानते हैं कि कैसे होती है या एग्जाम्स कितने लेवल पे होता है, दैट एवरीवन नो, तो स्ट्रैटेजी जो आप चल मतलब आपने अडॉप्ट की अपने इस एग्जाम की प्रिपरेशन में, वो कैसे की? मतलब आप सिर्फ नोट्स पढ़ते थे या बेरेक भी पढ़ते थे, तो किस तरह आप दोनों को मतलब एग्जैक्टली कंसोलिडेट करके चलते थे? क्योंकि कई बार स्टूडेंट्स के मन में क्वेश्चन आता है कि बुक्स भी रेफर कर लें, रेफरेंस बुक्स भी पढ़ लें, मटेरियल भी पढ़ लें, नोट्स भी पढ़ लें, पीवाईक्यू भी सॉल्व कर दें, सो दे गेट यू नो, वो फिर फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं कि अब क्या पढ़ें, बिकॉज नाउ दे आर हैविंग मल्टीपल सोर्सेज। तो एग्जैक्टली आप क्या पढ़ते थे मैम? सो मेरी जो अप्रोच थी वो ये थी, नाउ सिंस आई वॉज अ स्टूडेंट ऑफ एम्बिशन लॉ इंस्टीट्यूट एज वेल, तो अभी I was lucky enough and fortunate enough कि ऑनलाइन बैच में था मैं, तो उसमें क्या है कि आपको थोड़ा सा एक्सटेंडेड ड्यूरेशन मिल जाता है कि आप लेक्चर कभी भी देख सकते हो, एंड फॉर अ वर्किंग पर्सन लाइक मी, मेरे लिए तो दैट वॉज अ ब्लेसिंग। तो मैंने वो देखा, उससे मैंने जब मैंने लेक्चर देखा मैंने नोट्स बना लिए। अभी ये है, मैंने उस नोट्स को कम से कम 25-30 बार मैंने उसको पढ़ लिया। मेन चीज़ जिस चीज़ पर फोकस करना चाहिए मेरे हिसाब से एस्पिरेंट्स को, वो है PYQs। PYQ के बिना, जो इंसान PYQ नहीं करता वो ये एग्जाम नहीं क्रैक कर सकता, एंड दैट इज अ रिटन थिंग। तो ये है कि मैंने PYQs बहुत सॉल्व किए, मैंने हरियाणा का एक पूरा पैटर्न देख लिया पूरे 20 साल का कि पेपर आता कैसे है, मतलब उनके क्या एक, क्योंकि हरियाणा का क्या है वो, आपको नंबर ऑफ क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा होते हैं, पेपर लेंथी होता है, और आपको कम टाइम में अपना पूरा बेस्ट आंसर प्रोड्यूस करना है। बेसिकली यू हैव 8 मिनट्स टू राइट अ 10 मार्क्स क्वेश्चन, 10 मार्क्स का आंसर, और इट शुड बी अराउंड 200 वर्ड्स ऐसे। तो उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस की ज़रूरत पड़ती है। तो अभी मैम इसमें मैंने यही किया, मैंने PYQs बहुत ज़्यादा सॉल्व किए, और जो रेफरेंस बुक्स होती है मैम दे आर ओनली फॉर फिलिंग द वर्ड्स। मतलब जैसे अगर आपको कोई डाउट हो रहा है कि अरे यार 156(3) CRPC में क्या होता होगा ऐसे करके, तो उस टाइम पे आप सिर्फ 156(3) उठाओ, कोई भी CRPC की बुक उठा लो, नहीं तो मेरे पास एम्बिशन का मटेरियल था मैंने वो उठाया, मैंने उसमें देख लिया अच्छा 156(3) ये होता है, तो फिर उसके बाद मैंने दोबारा क्वेश्चन सॉल्व करने शुरू किए। मेरी ये अप्रोच थी, क्योंकि बुक्स इतनी सारी हैं, इतना मटेरियल है, आप नहीं कर पाओगे पूरा, या तो आपका सिलेबस पूरा नहीं होगा या आपकी रिविजन नहीं होगी। तो इसलिए तो दीपांशु आप कुछ एम्बिशन में, जैसे आपने एम्बिशन लॉ इंस्टीट्यूट से अपनी कोचिंग की,
तो आप वहाँ की क्लास टेक्निक के बारे में कुछ बताना चाहेंगे कि लाइक किस टेक्निक से आपको पढ़ाया जाता था, एज इफ जैसे आपने अपने इस में भी मेंशन किया है, जो आपने इंटरव्यू के लिए नोट्स लिखे हैं इसमें आपने मेंशन किया है कि जो क्लास टेक्निक्स थी वो बहुत यूनिक थी या इस तरह पढ़ाया जाता था, सो कैन यू लिटिल इलैबोरेट ऑन व्हाट टेक्निक्स वर यूज्ड? श्योर मैम, एक्चुअली हमारे वी आर ब्लेस्ड विद अ ग्रेट टीचिंग फैकल्टी है, यहाँ पे आलोक सर तो हैं ही और बाकी टीचर्स ने जो है काफ़ी बहुत हेल्प की है। मतलब ऐसा भी हो जाता था कि हम सर को, हमें क्योंकि वहाँ पे लेक्चर के साथ में एक वो क्वेश्चन एंड आंसर विंडो प्रोवाइड की जाती है 15 मिनट्स की, जिसमें आप अपने क्वेश्चंस टाइप करो एंड टीचर्स विल एक्चुअली लुक इनटू इट। यस, तो ये बेनिफिट तो हमें मिल ही गया। और फिर उसके बाद ये होता था कि हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को, हमारा एक व्हाट्सएप ग्रुप भी बना हुआ था जहाँ पे हम अपने पूरे कंबाइंड व्हाट्सएप वो प्रीलिम्स के क्वेश्चंस डालते थे और उसके आंसर्स हमें मिल जाते थे। ये है, फिर असाइनमेंट्स आपको मिल रहे हैं वो हम सॉल्व करके उसको ईमेल आईडी पे भेज रहे हैं, वो चेक करके भी वापिस आ रहे हैं कि यहाँ आपकी कमी है, ये चीज़ें हैं, ये मुझे बेनिफिट मिल गया। फिर उसके बाद टीचर्स ने हमें शॉर्टकट ट्रिक्स बताई कि भाई इसको ऐसे याद करना है, वो कितने मेरे को याद है, वो प्ली बार्गेनिंग में ये जो आपके ऑफेंसेस जो नहीं आते उसमें फो फू फी फो ऐसे करके हमने उनको याद किया है, वो थोड़ा कॉमेडी है, हंस हंस के भी हो जाता था, वो याद थे मेरे को। ऐसे करके मुझे प्रीलिम्स में हेल्प होगी, वो देखते अच्छा फो फू आ गया, चलो इसको टिक कर दो। तो ऐसे करके ये शॉर्टकट ट्रिक्स ने बहुत, बिकॉज सिलेबस डिफाइंड होते हुए भी बहुत ज्यादा है तो ऐसे बेनिफिट मिल गया मेरे को। मतलब ट्रिक्स एंड टेक्निक्स ने बहुत हेल्प किया आपको, जो टेक्निक से बेसिकली पढ़ाया जाता है, द क्वेश्चन आंसर टेक्निक की क्वेश्चंस को भी सॉल्व कराया जाता है, तो उस सब ने आपको बहुत हेल्प किया, बहुत हेल्प किया। तो हम ये कह सकते हैं दैट द जर्नी इन एम्बिशन जो आपकी रही वो बहुत अच्छी रही, और फॉर्चुनेटली और ये बहुत अच्छा हुआ दैट एट द एंड जो आउटकम हुआ, जो कॉन्सिक्वेंस हुआ, वो बहुत फ्रूटफुल था और बहुत फ्रूटफुल है, दैट यू हैव सिक्योर्ड 5th रैंक इन हरियाणा जुडिशियल सर्विसेज एग्जाम, एंड एवरीवन मस्ट बी हैप्पी फॉर यू एंड यू मस्ट ऑल्सो बी हैप्पी फॉर योर सेल्फ कि आपने आखिरकार उसको अचीव कर लिया जो आप करना चाहते थे। दीपांशु, ये सारी चीज़ों पर बात करके मैं समझती हूँ कि जो स्टूडेंट्स हमारा ये वीडियो देख रहे होंगे वो बहुत कुछ समझ रहे होंगे कि किस तरह टाइम मैनेज होता है, किस तरह स्ट्रगल्स आते हैं, आपको स्ट्रगल्स के साथ साथ पढ़ना होता है। तो क्या आप अब जैसे कोई एक मैसेज, मैं चाहती हूँ कि आप एट द एंड एक मैसेज जो है स्टूडेंट्स के लिए, जो एस्पिरेंट्स हैं, जो देख रहे हैं, जो कहीं ना कहीं कुछ किसी ना किसी बात से निराश भी हो सकते हैं, या हो सकता है उनके आपके माध्यम से उनमें कोई पॉजिटिविटी आ जाए, तो आप कुछ ऐसा कहना चाहेंगे 2 लाइन में 3 लाइन में जो उनके ऊपर एक मैसेज उनको डिलीवर करे और वो उसको सुनकर मतलब कुछ पॉजिटिव फील कर सकें? राइट, सो मैसेज मेरा यही है कि एपीजे अब्दुल कलाम साहब ने एक बात कही थी कि ड्रीम वो नहीं होता जो आपको रात को आता है सोते हुए, ड्रीम वो होता है जो आपको सोने ही नहीं देता। सो बेसिकली जिस दिन आपने अपने गोल को अपना एस्पिरेशन बना लिया एंड यू स्टार्ट लिविंग इट, बेसिकली मतलब यू विल हैव टू हैव एन रेजर शार्प फोकस, चाहे कुछ भी हो जाए, मिरियड ऑफ डिस्ट्रैक्शंस आएंगी, कुछ भी हो जाए, आपका अनवेवरिंग डिवोशन होना चाहिए अपने गोल की तरफ। सबसे पहले तो मैं ये सबको, हर मेरे जो जूनियर्स थे वहाँ पे जॉब पे, मैंने सबको ये बात बोली कि प्रिपरेशन करने से पहले यू विल हैव टू बी 5000% श्योर दैट यू वांट टू बिकम अ जज, बिकॉज सबको लगता है वो कितना ल्यूक्रेटिव करियर है, बट ल्यूक्रेटिव करियर वो तब आता है जब आप बहुत ज़्यादा स्ट्रगल के साथ उसको अचीव करते हो। तो वो तभी पॉसिबल है जब आपका अनवेवरिंग डेडिकेशन एंड डिवोशन होगा उस चीज के लिए, अदरवाइज नहीं हो सकता वो पॉसिबल, वो होगा ही नहीं। हम कहते हैं कि कोयला तपकर ही हीरा बनता है, तो यू हैव टू यू नो ट्विल योरसेल्फ, जब तक आप नहीं करोगे, ट्विस्ट नहीं करोगे खुद को, तब तक आप हीरा नहीं बन सकते। सो वेरी ट्रू। तो जैसा कि आप सबने सुना, आपने देखा कि दीपांशु ने अपनी लाइफ की बहुत अच्छी अच्छी बातें आप सबसे शेयर की, हमसे शेयर की, और बताया कि किस तरह उनकी जर्नी रही, किस तरह उनका स्ट्रगल रहा और किस तरह उन्होंने प्रिपेयर किया, क्योंकि प्रिपरेशन आसान नहीं होती, किसी के लिए भी आसान नहीं होती। आपने सुना होगा कि किस तरह वो सुबह उठ के पढ़ते थे, रास्ते में पढ़ते थे, तो चीज़ें हमेशा आसान हो ये ज़रूरी नहीं है। आपको इस बात से यही समझना है कि अगर आपको लगता है कि आप कोई परेशानी फेस कर रहे हो तो आप अकेले नहीं हो, राइट दीपांशु? तो आप अकेले नहीं हो, तो आप इस बात को नेगेटिव ना लेके पॉजिटिव लेके उसमें आगे बढ़ो और अपनी जो तैयारी है उसे करते रहो, क्योंकि वो आप ही थे जिसने उस एम को चुना था, तो अब आप अपने आप को गलत नहीं ठहरा सकते। इट इज़ यू हु सिलेक्टेड दिस पाथ,
तो अब अगर आपने चुन लिया है तो नाउ जस्ट मूव ऑन दिस पाथ, देखा जाएगा जो होगा. सो सक्सेस इज ऑल्सो योर्स एंड फेलियर इज ऑल्सो योर्स. तो उसमें कोई बड़ी बात नहीं हो, जब इंसान इतना मेहनत करता है तो वो जरूर कुछ ना कुछ सीखता है. सो विथ दिस आई थिंक दैट कि दीपांशु जी से बात करके बहुत ही अच्छा लगा एंड द व्यूज यू हैव शेयर्ड ऑफ योर जर्नी, अपनी इंस्पिरेशन सबके बारे में जो आपने बताया वो बहुत ही अच्छा था दीपांशु. थैंक यू वेरी मच फॉर शेयरिंग योर व्यूज एंड आप सब भी देखकर ये समझिएगा और अपनी तैयारी अच्छे से करिए. थैंक यू वेरी मच.